नमस्कार मित्रों, क्या आप बार बार खांसी की शिकायत से परेशान हैं? सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी, गले में चुभन, इस तरह के लक्षणों से आप बार बार ग्रसित होते रहते हैं। और भी खांसी के बहुत सारे लक्षण हैं या गला खराब होने के लक्षण हैं, जैसे गले में चुभन हो रही है, ठंडा पानी गले को लगता है, बच्चों के अंदर टॉन्सिल्स भर जाने की वजह से जो खांसी आने लगती है, या गले के अंदर कोई इन्फ्लेमेशन हो जाए तो भी खांसी के लक्षण बनने लगते हैं। कई बार खांसी चेस्ट तक जाने लगती है और खांसी में थोड़ा थोड़ा बलगम आना शुरू हो जाता है। कई बार वो बलगम थोड़ा भी होता है, कई बार बलगम बहुत ज्यादा भी आता है। तो मित्रों, होम्योपैथी के अंदर खांसी की एक बहुत ही बेहतरीन दवाई है, जिसका समय पर और उचित सेवन करने से पुरानी से पुरानी खांसी को भी ठीक किया जा सकता है। डॉक्टर्स की कंसल्टेशन लेने के बाद इस दवाई को अगर हम सेवन करते हैं तो जड़ से पुरानी खांसी दूर की जा सकती है। लेकिन एक्यूट केसेस में जैसे ही हमें खांसी के सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं, मोस्टली जब फ्लू के सिम्टम्स आते हैं, तो जुकाम के बाद खांसी की शुरुआत होती है, तब हम इस होम्योपैथिक दवाई को ले सकते हैं। मैं डॉक्टर पूनम गुप्ता, होम्योपैथिक फिजिशियन, जो पिछले 30 इयर्स से होम्योपैथी प्रैक्टिस कर रही हूँ, आज आपको एक बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप के बारे में बताऊंगी, जो कि हर प्रकार की खांसी को ठीक करने में कामयाब है। जी हाँ मित्रों, आप देख रहे हैं स्ट्रॉबेल कफ सिरप, SPL कंपनी। यह खांसी को दूर करने के लिए होम्योपैथी की एक बहुत ही बेहतरीन दवाई है। एक्यूट कफ्स के अंदर 1 से 2 छोटे चम्मच आवश्यकता अनुसार इसको दिन में 3 या 4 बार लिया जा सकता है। हल्के से गुनगुने पानी के साथ अगर इसका सेवन करेंगे तो ज्यादा इफेक्टिव रहती है। खांसी बहुत सारे कारणों से होती है। कोई खांसी बिना किसी इन्फेक्शन के है, या कोई खांसी एलर्जी के कारण है, तो उस खांसी की वजह और डायग्नोस करवाने के लिए एक प्रोफेशनल की हेल्प लेना भी बहुत जरूरी हो जाता है। इस दवाई के सेवन से आप एक्यूट कफ से इमीडिएटली ठीक हो सकते हैं, लेकिन क्रॉनिक कफ में पॉसिबल है कि आपको फर्दर कंसल्टेशंस की जरूरत पड़े। आप हमारी वेबसाइट www.medicinesmall.com पे जाके इस मेडिसिन को परचेज कर सकते हैं। आप हमारे दिल्ली के सीताराम बाजार क्लिनिक से भी इस दवाई को मंगवा सकते हैं। पर्सनल कंसल्टेशन के लिए वेबसाइट पे जाके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक करें। आप इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। आप हमारे इंस्टा चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स और व्हाट्सएप चैनल्स को सब्सक्राइब और फॉलो करें। उम्मीद करते हैं कि खांसी को आप अपने शरीर में एक जगह नहीं बनने देंगे। मोस्टली हमने अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि हम खांसी को हल्के में लेते हैं और ये खांसी आगे जाके ब्रोंकाइटिस और बहुत सीरियस रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में कन्वर्ट हो जाती है। तो मित्रों, आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप अपना बहुत ही ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।